दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक धमाका में आपका फिर से स्वागत है। आप लोग देख सकते हैं हैवेल्स कंपनी के मेरे पास आधा एचपी मोटर आया हुआ है जो कि लाइट में लगाने पर चल नहीं रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसको चेक करूंगा सीरीज में लगा के कि कहीं तो अर्थिंग तो नहीं है। तो एक वायर सटा लेंगे लीड पे और बॉडी में कहीं सटाएंगे, देखेंगे अर्थिंग नहीं है तो इसमें अर्थिंग नहीं बता रहा है। उसके बाद से मेन सप्लाई इसका चेक करेंगे लगा के। तो मेन सप्लाई दोस्तों लगा के चेक कर रहे हैं इसमें क्या फॉल्ट है वही पता चल जाएगा। तो दोस्तों गनगनाहट की आवाज आ रही है मगर चल नहीं रही है मोटर में, स्टार्टिंग बता रहा है मोटर में चल नहीं रही है। तो दोस्तों इसको खोल के और चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है। तो सबसे पहले इसकी पंखी पीछे से खोल लेंगे, पंखी बाहर निकाल लेंगे और निकाल के तब देखते हैं क्या हुआ है इसमें। अच्छी तरह से इसका पंखी निकाल लेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पंखी मेरा निकल गया। इसके बाद से 8 नंबर गोटी पाना से इसके पाछे के कवर खोल लेंगे। तो पानी दोस्तों लग रहा है कि पानी घुसने की वजह से हुआ है, क्योंकि पीछे जो इसकी बॉडी लगा है कवर लगा है इससे पता चल रहा है कि इसमें पानी घुसा हुआ है। तो दोस्तों मोटर को सबसे ज्यादा पानी से ही बचाना पड़ता है, नहीं तो मोटर जलता नहीं है जल्दी। तो इसलिए इसको पानी से आप लोग बचा के रखिए। बाकी दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट है खोल के बताते हैं। आप लोग देख सकते हैं इसमें गोटी पाना 8 नंबर नहीं लग रहा है। तो इसको कोशिश करेंगे पिलास से खोलने के लिए, क्योंकि ये गल गया है। दोस्तों मेरा नट खुल गया यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं। और इसका पाछे कवर अच्छी तरह से और थोड़ी सी ठोक के निकाल लेंगे चारों तरफ से। तो दोस्तों देख सकते हैं मोटर मेरा जल गया है, मोटर यहाँ मेरा जल गया, इसके वजह से लोड नहीं ले रहा है और चल नहीं रहा है, गनगनाहट की आवाज आ रही है इसमें। ये सारी कॉइल फ्रेश लग रहा है मगर यहाँ पे जल गया है, कर गया है, जिसकी वजह से मोटर चल नहीं रहा है। ये पानी की वजह से हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसको कटिंग करके अच्छी तरह से इसको बाइंडिंग कर लेंगे और पानी से दोस्तों बचाए रखेंगे तो मोटर लॉन्ग टाइम चलेगा। और पानी से नहीं बचाएंगे तो दोस्तों जैसे पानी घुसेगा ये मोटर स्टार्टिंग कर जाएगा। तो दोस्तों आप लोग को मोटर भी चेक करना होगा तो इसी प्रकार से चेक कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।